بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پرام اختلاف رائے کے ساتھ میں افتخار کاظمی۔ پہلے یہ اصطلاح بڑی مشہور تھی کہ سب پڑھے جائیں گے، اب نئی اصطلاح آ چکی ہے کہ سب رگڑے جائیں گے۔ کیا عدلیہ کے اندر جوڈیشل کو ہونے جا رہا ہے اور چیف جسٹس کا عہدہ کس کو ملے گا؟ یہ بھی بڑی مسٹری ہے۔ کچھ ججوں کا زہر نکالا جائے گا، جو کالے بھون ہیں ان کا بھی ڈنک نکال دیا جائے گا۔ تو کہنے والے کہتے ہیں کہ ہن وہ گلہ نہیں رہی ہیں۔ تو بڑی خبر یہ کہ ججوں کی تعداد میں اضافے کا ایک اور بل سینٹ میں پیش کر دیا گیا، اس کی ڈیٹیل آپ کو بتائیں گے۔ اس کے علاوہ عمران خان اور ان کی جماعت کس سے مذاکرات کرنا چاہتی ہے، حکومت سے یا اسٹیبلشمنٹ سے، اس پر بات کریں گے۔ خان صاحب نے آج پھر اسٹیبلشمنٹ کو آوازیں دی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو بتائیں گے اسلام آباد میں جلسوں کے حوالے سے پابندی کا بل سینٹ میں پیش کر دیا گیا ہے۔ اسلام آباد میں آئے دن کنٹینر لگا کر راستے بند کرنے کے حوالے سے ایک بل پیش کیا گیا، جس میں بار بار جلسے کرنے پر سزا بھی تجویز کی گئی ہے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں این آر او کی باز گشت سنائی دے رہی ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ این آر او چاہتے ہیں، اس پر بات کریں گے۔ اس کے علاوہ کیا مراد سعید پی ٹی اے کے عمران فاروق بن گئے ہیں؟ خیبر پختونخوا کی حکومت جو ہے وہ مراد سے ہی چلا رہے ہیں یا گنڈا پور چلا رہے ہیں؟ اس کے بارے میں کچھ اہم باتیں آپ کو بتائیں گے۔ اس کے علاوہ اڈیالہ جیل کے سابق ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ محمد اکرم کو شو کاز نوٹس جاری کیا گیا ہے، اور ان کو ایک پرانے مقدمے میں ان کی جاب سے برخاستگی کی سفارش کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ اوریا مقبول جان کے موبائل فون سے کیا کیا ملا ہے، اس کی کچھ تفصیلات آپ کو بتائیں گے۔ اور پی ٹی آئی کے ایک عام رہنما کو ایک قتل کیس میں ملوث کر دیا گیا ہے، یا ان کا نام قتل کیس میں آ گیا ہے۔ لاہور میں گینگ وار شروع ہو گئی ہے، ایک بڑا اہم قتل ہوا ہے، اس کی تفصیلات آپ کو بتائیں گے۔ اور فیض حمید کے بھائی کے گھر چھاپہ مارا گیا، تو وہاں سے کیا ملا، کچھ اس کی تفصیلات بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو پاکستان کے تمام بڑے ایشوز کے اوپر ہم بات کریں گے، اور اس میں یوٹیلیٹی سٹور کا ایشو بھی شامل ہے، جس کو بند کرنے کا فیصلہ واپس لے لیا گیا ہے، اب اس کے اندر ریفارمز کی جائیں گی۔ تو یوٹیلیٹی سٹور ملازمین کی 8 روز سے جاری ہڑتال جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے۔ تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں عمران خان صاحب کی، جن پر کوئی اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں اور جو خود کسی پر اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ خان صاحب نے آج بھی یہ کہا ہے کہ وہ صرف فوج سے بات کریں گے، اور الزام بھی لگا رہے ہیں کہ فوج اور آئی ایس آئی نوازی کو واپس لے کر آئے۔ تو ایک طرف خان صاحب فوج پر الزام لگاتے ہیں، دوسری طرف فوج سے مذاکرات کی بات کرتے ہیں۔ تو کہنے والے کہتے ہیں کہ وہ مذاکرات نہیں چاہتے بلکہ وہ این آر او چاہتے ہیں، اور این آر او جو ہے وہ کوئی حکومت نہیں دے سکتی، کیونکہ اس میں مقدمات ہوتے ہیں، اس میں اور بہت سے عام معاملات ہوتے ہیں۔ تو فوج کے پاس یہ زیادہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ این آر او دے اور آپ کے مقدمات جو ہے وہ ایک دم ختم کر دے۔ مشرف کے زمانے میں جو این آر او دیا گیا تھا، اس میں ہزاروں مقدمات ایک جھٹکے سے ختم کر دیے گئے تھے۔ تو عمران خان کو پتہ ہے کہ ان کی جماعت کے اوپر، خود ان کے اوپر جو مقدمات ہیں، وہ کچھ سول حکومت جو ہے وہ بیک جنبش قلم ختم نہیں کر سکتی، اس کے لیے بڑا وقت لگ جائے گا۔ تو اس لیے وہ بار بار اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کی بات کر رہے ہیں تاکہ وہ ان کو کلین چٹ دے دے۔ تو یہ کام کوئی سول حکومت کر نہیں سکتی، تو اسی لیے خان صاحب کو موت دکھا کر بخار پر ٹالنے کی کوشش کی گئی۔ ان کی جماعت کو سیاسی سرگرمیوں کے لیے الاؤ کر دیا گیا ہے۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کچھ لوگ باہر نکلے ہیں، آج بھی اسلام آباد میں اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ کچھ ان کی تعداد سامنے آئی اور انہوں نے مظاہرہ کیا۔ تو سیاسی سرگرمیوں کی اجازت ملتے ہی تحریک انصاف میں تھوڑی سی ہلچل پیدا ہوئی ہے۔ تو یہ ان کو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دیا گیا ایک ریلیف لگتا ہے، لیکن دوسرا ریلیف دینے کے لیے اسٹیبلشمنٹ تیار نہیں ہے، اور وہ ہے مذاکرات۔ تو اسٹیبلشمنٹ ان سے براہ راست مذاکرات نہیں کرنا چاہتی، لیکن اسٹیبلشمنٹ نے حکومت کو یہ اشارہ ضرور کیا اور گو ہیڈ دیا کہ وہ اگر چاہے تو مذاکرات جو ہے وہ کر لے۔ تو مذاکرات کی خبر چلوا دی گئی، لیکن بات بنتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ خان صاحب کو پرانی طرح پر ہی گزارا کرنا پڑے گا، اس لیے انہوں نے آکسفورڈ کے چانسلر کا الیکشن لڑنے کا بھی فیصلہ کیا ہوا ہے۔ انہیں لگتا ہے کہ اگر وہ جیت گئے تو باعزت طور پر پاکستان سے باہر جا سکتے ہیں۔ تو عمران خان جن کے اوپر خطرات کے بادل منڈلا رہے ہیں، ان کے پاس دو ہی راستے ہیں، یا انہیں اسٹیبلشمنٹ کلین چٹ دے دے، یا پھر ان کو باہر جانے کا راستہ دیا جائے، کوئی سیف ایگزٹ دیا جائے۔ لیکن اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ کوئی ان کے پاس جواز ہو۔ تو
तो खान साहब के लिए दुनिया का कोई मुल्क भी गारंटी देने के लिए तैयार नहीं। तो एक रास्ता ये निकाला गया कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का इलेक्शन लड़ा जाए, ये यूनिवर्सिटियाँ वाइस चांसलर का ओहदा आज़ादी तौर पर उन मशहूर शख्सियात को देती है जो उनके लिए फंड रेजिंग कर सके। तो खास सबसे अच्छा चंदा मांगने वाला कोई नहीं है। आज खुद उन्होंने कहा कि जो काम उन्होंने पाकिस्तान के अंदर किया किसी ने नहीं किया, अस्पताल बनाए उन्होंने, यूनिवर्सिटीज़ बनाई, तो ये काम उन्होंने अपनी जेब से नहीं किया, उन्होंने भी चंदा मांगा, इसमें कोई शक नहीं कि वो माशाल्लाह इसमें यद तूला रखते हैं। तो उनके मुखालिफ भी जानते हैं कि अगर वो वाइस चांसलर का इलेक्शन लड़ने में कामयाब हो गए और जीत गए तो फिर हुकूमत पर दबाव आ जाएगा, तो उसकी भरपूर मुखालफत की जा रही है। तो ख्वाजा साहब ने कहा कि जिससे भी मुज़ाकरात करने हैं कर लें, लेकिन जब तक इनका 9 मई का हिसाब नहीं होगा इनसे कोई मुज़ाकरात नहीं करेगा। तो महमूद खान अशकज़ई ने ख्वाजा आसफ़ की इस तकरीर का जवाब पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर दिया और उन्होंने भी इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करने का ऐलान किया और उन्होंने कहा कि मैं भी इस्टेब्लिशमेंट से दरख्वास्त करता हूँ कि मेहरबानी करें, आइन की बालादस्ती वाहद बात है, इस पर सब मुत्तफिक हैं, आर्मी चीफ समेत सब बैठे, हम इस बदबख्त बहरान से निकलें। हुकूमत या अपोजिशन दोनों नहीं चाहते कि वो आपस में बराह रास्त मुज़ाकरात करें और बात एक बार फिर इस्टेब्लिशमेंट के दरवाजे पर चली गई है कि वो उनसे मुज़ाकरात करें। तो बहरहाल इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से फ़िलहाल वो दरवाज़ा बंद है, अंदर से कुंडी लगी हुई है और बाहर लिखा हुआ है कि अब यहाँ पर पुरानी सहूलियात मुयसर नहीं है। तो सेनेट में जजों की तादाद बढ़ाने का बिल पेश कर दिया गया, इससे पहले भी एक बिल पेश किया गया था जिसमें जजों की तादाद 23 करने का मुतालबा किया गया था या तजवीज़ दी गई थी। अब जो सेनेटर अब्दुल कादर ने बिल पेश किया है इसमें चीफ जस्टिस के अलावा जजों की तादाद 20 करने का बिल पेश किया गया है। सेनेटर अब्दुल कादर ने इस तजवीज़ के पीछे जो मौक़िफ़ दिया है कि सुप्रीम कोर्ट में 53,000 से ज़ायद केसेस हैं, केस आने में या केस की बारी आने में 2-2 साल लग जाते हैं, तो उनके ख्याल में जजेस की तादाद में 16 जजेस का इजाफा होना चाहिए क्योंकि हमारा जो अदलिया का निज़ाम है वो नीचे से टॉप पर है। इस पर वज़ीर कानून आज़म नज़ीर ताडर ने भी कहा कि ये हकायक पर मबनी बातें हैं, सजाए मौत के केसेस ज़ेर इल्तवा है, उम्र कैद की सजा 25 साल से ज़्यादा नहीं होती लेकिन एक शख्स अपील इल्तवा होने की वजह से 34 साल कैद में गुजार गया। तो 2015 से लोगों की सजाए मौत की अपीलें ज़ेर इल्तवा है। विनय कानून ने कहा कि जजेस की तादाद में इजाफा किसी बदनीयती पर मबनी नहीं है। पेशावर हाई कोर्ट ने भी जजों की तादाद में इजाफे का मुतालबा किया है, उन्होंने 10 जज मांगे हैं, वहाँ पीटीआई की हुकूमत है तो वहाँ पे कौन सा जुडिशल कू आ रहा है, वहाँ हम उन्हें जज दे रहे हैं। तो तहरीक इंसाफ ने इस पर एहतजाज किया और कहा कि वो ऑन रिकॉर्ड ये बता रहे हैं कि जुडिशल कू होने लगा है, सुप्रीम कोर्ट में 7 जजेस ही क्यों बढ़ाने हैं, जैसे मामला चल रहे हैं समझ आ रही है जुडिशल कू कराने की कोशिश हो रही है और सेनेट को इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इससे पहले दानियल चौधरी ने 23 जजों का बिल पेश किया था, अब्दुल कादर ने 20 जजों का बिल पेश किया है। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त 17 जज हैं, 2 एडहाक जज हैं, तादाद 19 बनती है, 4 जजों का इजाफा करें तो 23 बन जाती है। तो दानियल चौधरी वाला बिल देखें तो इस हिसाब से जजों की तादाद में 4 जजों के इजाफे का बिल पेश किया गया है। अपोजिशन कह रही है कि ये 7 जज बढ़ाना चाहते हैं, तो 17 में 6 मिलाएं 23 हो जाते हैं और 2 एडहाक जज मिलाएं तो ये तादाद 25 हो जाती है। तो बाहर नंबर गेम में थोड़ी सी हैफेजर्ड है लेकिन एक बात क्लियर है कि इतने जज बढ़ाए जाएंगे जितने जज दरकार है जिनकी मदद से हुकूमत की कानून साजी आइंदा चैलेंज नहीं होगी, अगर होगी तो फिर स्ट्राइक डाउन नहीं होगी। अगर हुकूमत ये करने में कामयाब हो जाती है तो फिर जस्टिस काजी फायद ईसा को भी मना लिया जाएगा, अगर ऐसा नहीं होता किसी वजह से हुकूमत नाकाम रहती है तो फिर जस्टिस काजी फायद ईसा का ये मौक़िफ और भरम तो कायम रहेगा कि वो चीफ जस्टिस के ओहदे पर एक्सटेंशन नहीं चाहते। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ बदनीयती पर मबनी मुहिम पर तौहीन अदालत केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। 7 रुकनी फुल कोर्ट बेंच 19 सितंबर को इस केस की समाअत करेगा। मौसम गर्मा की छुट्टियों से पहले भी इस केस की समाअत हुई थी और आखिरी समाअत में अदालत ने गरीदा फारूकी, हसन अयूब और अमार सोलंगी को नोटिस जारी करके जवाब मांगा था। पैमरा पीटीए और DGFI को भी नोटिस जारी किए गए थे और इनको 4 हफ्तों में रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म दिया गया था। अब हालिया डेवलपमेंट ये हुई है कि जामिया कराची ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री जाली करार दे दी है।
तो उसके बाद क्या सूरत हाल बनती है, क्या वो जज रहेंगे या नहीं रहेंगे, और उनको क्या जज के अहदे से हटाने के लिए कोई रेफरेंस दायर किया जा रहा है। ये सवाल अभी हनूज है और हल तलब है, लेकिन जो कहने वाले वो कहते हैं कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जो है या तो खुद रिजाइन दे देंगे या उनके खिलाफ रेफरेंस जल्द दायर किया जाएगा। इसके अलावा एक और जज के बारे में भी कहा जा रहा है कि वो भी रिजाइन देने वाले हैं। तो अदलिया के अंदर जो एक बहुत ही ज़्यादा मुहाजराई का माहौल नज़र आता था और अदलिया डोमिनेट करती हुई नज़र आ रही थी, अब वो आहिस्ता आहिस्ता पसपा होती हुई नज़र आ रही है, कमज़ोर पड़ती हुई नज़र आ रही है, और लगता ही है कि एस्टेब्लिशमेंट कह लें या हुकूमत कह लें या रियासी इदारे कह लें, वो अब उनके ऊपर डोमिनेट हो रहे हैं। इमरान खान ने भी आज सहाफ़ियों से बातचीत की और उन्होंने कहा कि बातचीत के लिए तैयार है, लेकिन बात जो है वो फैसला करने वालों से होगी। 9 मई हुकूमत की इंश्योरेंस पॉलिसी है, 9 मई ख़त्म होगा तो इनकी हुकूमत और सियासत दोनों ख़त्म हो जाएंगी। तहकीकात करना है तो 9 मई के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। इमरान खान ने कहा कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर बनना पाकिस्तान के लिए एजाज़ की बात होगी, ना बन सका तो कोई बात नहीं, पाकिस्तान में क्रिकेट की तारीख में कोई उस मुकाम तक नहीं पहुँचा जहाँ तक मैं पहुँचा हूँ। मैं सबसे बड़ा फिलानथ्रोपिस्ट हूँ, सबसे बड़ा मैंने हॉस्पिटल बनाया, 2 अस्पताल बनाए, 2 यूनिवर्सिटियाँ बनाई, एक बन रही है। उन्होंने कहा गिनीज बुक ऑफ दी वर्ल्ड रिकॉर्ड में 2 नई एंट्रियाँ होने वाली है। एक एंट्री इस यूटर्न की होगी जिसमें बोर्ड को इज्जत दो का कहकर बोर्ड को इज्जत दी गई, और दूसरी एंट्री जो है वो ये होगी कि अंपायरों को मिलाकर खेलने के बावजूद जो है वो नवाशिफ हार गए। और ख़ास साहब ये भी कहते हैं कि ख्वाजा आसफ़ ने फ़ौज को जितना बुरा भला कहा किसी और ने नहीं कहा, तो इसका मतलब ये कि हाँ साहब जो है वो ख्वाजा आसफ़ की नकल कर रहे हैं कि अगर वो फ़ौज को बुरा भला कहते थे और अब उनकी दोस्ती हो गई तो इमरान खान के साथ भी यही कुछ होगा। नकल के लिए अकल की ज़रूरत होती है। तो कहने वाले कहते हैं दुनिया मुकाफात अमल है, जो आप बोते हैं वो काटते भी है और हमेशा जो है वो चीज़ें पलट कर वापस आती है। एक और चीज़ देखने में आ रही है, ऑक्सफोर्ड का इलेक्शन है, तहरीक इंसाफ वाले और उनके जो वोटर सपोर्टर हैं वो सब बाकायदा तरले मिलते कह रहे हैं कि अल्लाह का वास्ता जी इमरान खान ऑक्सफोर्ड का इलेक्शन लड़न दो, पाकिस्तान की इज्जत की बात है। तो आपको याद होगा नवाज शरीफ और उनकी फैमिली लंदन के अंदर रहती थी तो हज़ारों लोग जो है वो पीटीआई की रोज़ाना वहाँ पर जाकर शोर मचाते थे, उनको बुरा भला कहते थे, उस पर पीटीआई बड़ी खुश होती थी कि बड़ा अच्छा काम हो रहा है, बैरून मुल्क जो है वो साबिक वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ बुरा भला उसे कहा जा रहा है। तो अब उसी किस्म का काम इमरान खान के ख़िलाफ़ लंदन में हो रहा है। लंदन में इमरान खान के खिलाफ मुजाहरे हो रहे, लोग खतूत भी लिख रहे हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को कि पागल हो गए हो, इमरान इलेक्शन लड़ रहे हो, करप्ट आदमी है। तो तहरीक इंसाफ वाले हाथ जोड़ जोड़ कर रिक्वेस्ट करेंगे अल्लाह का वास्ता साबिक वज़ीर आज़म की इज्जत रख लो। तो इसीलिए कहते हैं ना कि आप वो करें जो कल को आप खुद बर्दाश्त कर सके। अब इमरान खान की तो एक ये स्कीम है, वो हमेशा स्कीमों पे चलते रहे हैं, उनके पास और कोई यानी मुल्क को आगे ले जाने का तो फार्मूला है नहीं, अपने आप को उन्होंने हमेशा किसी न किसी ओहदे पर रखना होता है, तो उसके लिए वो सोचते रहते हैं। उनकी जो पूरी शख्सियत है वो अपनी शख्सियत के इर्द गिर्द घूमती है, यानी वो इस कदर खुद पसंद है कि आप देख लें बच्चे उनके पास नहीं है, फैमिली का भी जो हाल है वो सबके सामने है, इस पर मैं ज़्यादा बात क्या करूँगा। लेकिन इमरान का ख्याल ये कि वो ये इलेक्शन जीत जाएंगे, और चूंकि जमायमा के वो एक्स हस्बैंड है जो कल उनको गार्जियन ने खिताब दिया, और ये पीटीए वाले कहते हैं ये बहुत बड़ा चंदा खोर है, चंदा जमा करने वाला है, तो आज इमरान खान ने जो जेल के अंदर बात की कि मैं पाकिस्तान का सबसे बड़ा फिलानथ्रोपिस्ट हूँ, तो फिर मुझे समझ आ गई कि इमरान खान साहब ऑक्सफोर्ड वालों को पैगाम दे रहे हैं कि जनाब मैं तो बड़ा मौजू उम्मीदवार हूँ और मैंने चंदा इकट्ठा कर कर करके पाकिस्तान के अंदर 2 अस्पताल बना लिए, यूनिवर्सिटियाँ बना ली, एक बनाने जा रहा हूँ। और ऑक्सफोर्ड जैसी यूनिवर्सिटी हमेशा, बल्कि ये जो यूनिवर्सिटियाँ होती हैं इनके अंदर वाइस चांसलर का जो अहदा होता है ये सेरेमोनियल होता है, यहाँ पर ऐसा बंदा चाहिए होता है जो पार्टी के लिए फंड इकट्ठे कर सके। तो अब इमरान खान ये समझते हैं कि वो ये काम कर लेंगे तो ऑक्सफोर्ड की वो ज़रूरत है, क्योंकि ऑक्सफोर्ड जो है वो इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी होने के बावजूद उसको लाखों पाउंड सालाना चाहिए होते हैं अपनी यूनिवर्सिटी को रन करने के लिए। इमरान खान ये भूल गए कि वो आज उस पोजीशन में नहीं है, आज तो उनकी अपनी यूनिवर्सिटी को, उनके अस्पताल को वो चंदा नहीं मिलता जो किसी ज़माने में मिलता होता था।
तो अब लोग उन पर इतबार करने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन खास साहब की पुलफहमी है कि वह भी बहुत बड़े फिलैंथ्रोपिस्ट हैं। तो आज उन्होंने जो स्पेशली इस बात का जिक्र किया वो सिर्फ ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के लिए किया, क्योंकि उनको लगता है कि वो किसी ना किसी तरीके से मौजाती तरीके से हादसाती तरीके से उसमें जमायमा कोई रोल प्ले कर दे और वो ऑक्सफोर्ड के वाइस चांसलर बन जाए तो फिर उनको बड़ी आसानी से पाकिस्तान से जाने का रास्ता मिल जाएगा और ये सेफ एग्ज़िट होगा, क्योंकि और कोई रास्ता उनको रिहाई का नज़र नहीं आता। आगे तो कहते ना पीछे कुआं है आगे खाई है, आगे मिलिट्री ट्रायल भी आ रहा है, उनको मिलिट्री ट्रायल के बारे में भी इंफॉर्मेशन है कि जनरल फैज अबीद का मामला अभी एक दो महीने आगे चलेगा, क्योंकि उनके बारे में क्लैरिटी नहीं दी जा रही आई एस पी आर की तरफ से कि उनके केस का स्टेटस क्या है। मैंने आपको बताया तो था कि समरी ट्रायल शुरू हुआ है, लेकिन जो बाकायदा ट्रायल है वो भी शुरू नहीं हुआ और बाकायदा ट्रायल शुरू होने के दो तीन महीने बाद ही उन्हें सज़ा होनी है। बहुत से दोस्त दावा कर रहे हैं कि एक महीने में सज़ा हो जाएगी, कोई चार हफ्तों में सज़ा हो जाएगी, लेकिन जो एक्चुअली पोजीशन है वो ये कि ये केस जो है वो तीन चार महीने और शायद उससे भी आगे जा सकता है। तो खास अब के हवाले से जो उनके करीबी लोग हैं वो कहते हैं कि अगर इमरान मुंतखब हो जाते हैं तो किसी भी हुकूमत के लिए उन्हें रोकना रियासत मुखालिफ इकदाम तसव्वुर होगा और इमरान बाइज़्ज़त तौर पर मुल्क से निकल सकते हैं। जो डिप्लोमेट्स हैं वो समझते हैं कि ऐसा नहीं होता, बरतानिया और पाकिस्तान एक दूसरे के मामलों में मुदाखलत नहीं करते। अब आगे बढ़ते हैं, 9 मई में रुपोश मुराद सईद के हवाले से बात करते हैं। उनके एलिमिन गंडापुर पार्टी के दीगर अहम रहमानों से रबते का इंकशाफ हुआ है। एक अंग्रेज़ी अखबार ट्रिब्यून उसने ख़बर दी है कि मुराद सईद इस वक्त केपी की हुकूमत में बड़ा एक्टिव रोल प्ले कर रहे हैं और अलीमिन गंडापुर उनसे हदायत लेकर काम करते हैं और उन्होंने ही आतफ खां और शकील खां को ओहदों से हटाने के लिए फैसले किए। इससे मुझे लगता है इस खबर के बाद कि वो तहरीक इंसाफ के अंदर वो रोल प्ले कर रहे हैं जो एम क्यू एम में इमरान फारूक ने किया था। 91 का जब ऑपरेशन हुआ था तो अल्ताफ़ हुसैन लंदन चले गए थे, अगर लंदन न जाते तो वो जेल होते जैसे इमरान खान जेल में है, वो सहड़े थे वो बाहर निकल गए। इमरान खान को समझ नहीं आई, इमरान खान फौज के अंदर बगावत करा के दोबारा कब्जे की कोशिश में गिरफ्तार हो चुके हैं, लेकिन उनके जो सेकंड इन कमांड है मुराद सईद वो रूपोश है, तो वो वही रोल प्ले कर रहे हैं जो इमरान फारूक ने किया। इमरान फारूक पाकिस्तान में रहे और उन्होंने एम के एम की तमाम एक्टिविटी को कराची में और सिंध के अंदर उन्होंने यानी फैसले वही करते थे, ये छोटे भाई कहलाते थे, अल्ताफ़ हुसैन बड़े भाई और इमरान फारूक छोटे भाई। तो यहाँ पर मुराद सईद को छोटा खान कहा जाता है। जब ये सारा मामला ख़त्म हो गया था ऑपरेशन वगैरह और एम के एम हुकूमत में आ गई तो वो लंदन में मंजरेआम पर आए थे और फिर उनको उन्हीं की पार्टी के लोगों से कत्ल करा दिया गया और उस कत्ल का जो शुबा है वो अल्ताफ़ हुसैन पर किया जाता है। तो फिर मुराद सईद जो इस वक्त ख़ुद को इमरान फारूक के रोल में देख रहे हैं, उनको ये इमरान फारूक का अंजाम भी याद होना चाहिए कि जब उनकी ज़रूरत ख़त्म हो जाएगी तो फिर उनके साथ क्या हो सकता है। तो आप बात करते हैं लाहौर की, जहां पर गैंग वॉर के बादल मंडला रहे हैं। अमीर बलाज टीपू जिसको पिछले दिनों कत्ल कर दिया गया था उसके इल्ज़ाम लाहौर के एक और गैंगस्टर तीफी भट्ट पर लगा और उनके साथ गोगी भट्ट, अब ये दोनों मफरूर हैं, पाकिस्तान से बाहर भागे हुए हैं, लेकिन उनके शूटर पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। इस केस में अमीर बलाज के एक दोस्त एहसन शाह को गिरफ्तार किया गया था, फिर एहसन शाह जेल में था, उसको जेल से निकालकर मार दिया गया। अब तीफी भट्ट के बहनोई को भी लाहौर एफसी अंडरपास के करीब मोटरसाइकिल सवारों ने कत्ल कर दिया। अब ये जो मामला है बड़ा ख़तरनाक तरफ जा रहा है, अगर लाहौर में गैंग वार शुरू हो गई तो लाहौर का जो अमन है वो तो बिल्कुल तबाह हो जाएगा। इस पर एक ज़माने में शहबाज शरीफ साहब ने बड़ी अच्छी तरह काबू पाया था और मरियम नवाज मुझे लगता है इसमें ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं है, ना उनके पास वो वाली पुलिस है। और दूसरा मामला ये कि ये जो गैंग वार अचानक शुरू हुई है इसके पीछे भी सोशल मीडिया का बहुत बड़ा हाथ है। मैं बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया को फॉलो नहीं करता हूँ क्योंकि उसके अंदर बहुत सारी डिसइंफॉर्मेशन होती है जो बसाओकात वेरीफाई नहीं होती, तो सोशल मीडिया पर बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। तो पहली बार मैंने फेसबुक को जाके बहुत डिटेल से देखा तो वहाँ पर मुझे सवाई एहसन शाह की और अमीर बलाज की स्टोरी को कुछ नहीं नज़र आया, तो लगा ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है और उसके ऊपर इतने ज़्यादा लोगों ने टिकटॉक वीलॉग्स और पता नहीं क्या कुछ बनाए हुए हैं और लड़कियाँ लड़के इतनी दिलचस्पी लेकर उस क्राइम स्टोरी को फ्लरिश कर रहे हैं। तो क्राइम को ग्लैमराइज करना जो है वो इस गैंग वायर के पीछे एक नज़र आता है। तो इसको रोकना किसका काम है? आप पॉलिटिकल एक्टिविटी तो रोक रहे हैं लेकिन जो गैंग वार नज़र आ रही है इसके बादल मंडला रहे हैं। एहसन शाह
को एक बहुत बड़ा विलन बना के पेश किया गया, उसको बकायदा मर गया वो, उसने जो कुछ भी किया होगा वो कातिल था या कातिलों का साथी था, लेकिन वो बिल्कुल ऐसे लड़ाई पेश की जा रही है जैसे वो को बहुत बड़ा क्रिमिनल था, और फिर जिसको मारा था वो बहुत बड़ा नेक आदमी था। गैंगस्टर तो दोनों तरफ से एक जैसे ही है, तो जिसने जुर्म किया है उसको नेक करार देना तो वैसे ही गैर मुनासिब सी बात है। तो अब इसके ऊपर पुलिस को बड़ा विजिलेंट होना पड़ेगा। अगर ये मामला इस तरह जवाब दर जवाब का सिलसिला शुरू हो गया तो फिर लाहौर भी जो है वो 90 का बॉम्बे बन सकता है। तो मरियम साहिबा को ज़रा इसके ऊपर फोकस करना चाहिए कि मामला ना बढ़े, और स्पेशली फेसबुक को और टिकटॉक को मॉनिटर करें, उसके ऊपर जितने ये लोग गलत किस्म की इंफॉर्मेशन, बहुत सारी इंफॉर्मेशन झूठी थी, और बिल्कुल पर्सनल लेवल पे मैंने वो देखी कि जो एंकर्स हैं वो पार्टियां बने हुए हैं। अब बात करते हैं और ये मकबूल जान साहब की, जिनके हवाले से एक और ख़बर सामने आई। कल मैंने प्रोग्राम में जिक्र किया था लेकिन तफसीलात नहीं बता सका। जो जराए हैं वो कहते हैं कि और ये मकबूल जान के मोबाइल फ़ोन में से कुछ उड़िया फिल्मों के क्लिप्स और ऐसी पार्टियों की रिकॉर्डिंग्स मिली है जिसमें सब कुछ होता है। अब आप तसव्वुर कर लें क्या कुछ है जो मैं नहीं आपको बता सकता। खुद औरिया साहब ऐसी पार्टियों के अंदर पाए गए हैं, उनकी अपनी वीडियोस हैं, वो मौजूद हैं। इसके अलावा उनके हवाले से और भी बहुत सारी मायूब बातें हैं, उनकी किसी प्रोड्यूसर के साथ भी अफेयर की खबरें हैं। तो औरिया का ऐसा किरदार सामने आया कि ये फैज अभी टू बन गए हैं। इनके हवाले से अब क्या कहा जाए कि ये बड़े ही मोजस किस्म के दानश्वर समझे जाते थे, और सहाफत में भी इन्होंने थोड़ा बहुत नाम बना लिया था, लेकिन जो इनकी हरकतें हैं, ये आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ भी प्रोपोगंडा मुहिम, मरियम के ख़िलाफ़ भी प्रोपोगंडा मुहिम, तो ये इस हद तक आगे निकल गए कि अब इनकी जो असल तस्वीर है वो आवाम के सामने आ रही है। तो ख़ासा अफसोस हो रहा है। पीटीआई ने दावा किया कि पीटीआई के रहनुमा शेख इम्तियाज़ महमूद को जिले शाह कत्ल केस में मुलव्वस कर दिया गया है, और उन्हें सादे दहशतगर्दी लाहौर बुलाया गया था जहां सारा दिन उनको अदालत में इंतज़ार कराया गया। बाद में पुलिस ने अदालत को बताया कि ये जिले शाह कत्ल केस में मतलूब है, तो उनको बाकायदा गिरफ्तार करके उनका रिमांड मांगा गया। तो अदालत ने उसका 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया और उसे अदालत से थाने मुंतकिल कर दिया। अब कुछ फैज अभी साहब की बात कर ले कि उनके भाई के घर पे जब छापा मारा गया तो जराए कहते हैं कि बहुत सी अहम दस्तावेजात जो है वो सामने आई हैं, और ये भी इंकशाफ हुआ है कि जनरल फैज़ ने बतौर DG ISI और DGC मुख्तलिफ लोगों की जो फाइल्स तैयार करवाई थी, जो महकमा तैयार कराता है उसकी जो कॉपीज़ हैं वो अपने भाई के घर में छुपाई हुई थी, तो वो कॉपियाँ भी बरामद हुई हैं, उसमें बहुत से अहम लोगों का रिकॉर्ड शामिल है। तो उनके हवाले से मैंने आपको अपडेट तो बता दी है कि उनका केस अभी ट्रायल के मरहले पर है। एक और साफ़ी जो कि PTV में एंकर पर्सन है, उन्होंने ट्वीट किया, वो चकवाल गए थे फैज़ हमीद के बारे में कुछ मालूम हासिल करने, किसी स्टोरी पर काम कर रहे होंगे, तो उन्होंने ट्वीट किया कि उन्हें फैज़ हमीद के मुतल 10-12 शिकायत मिली हैं, कुछ तो ऐसी हैं जो उन्होंने कब्ज़े किए हैं, वो शिकायत सामने आ चुकी हैं, लेकिन कुछ ऐसी शिकायत उन्हें मिली हैं लोगों ने बताया है जो अखलाकियात पर मुश्तमिल है। वो कहते हैं कि जो कुछ मालूमात मुझे मिली है मैं बता नहीं सकता, लेकिन ये कह सकता हूँ कि एक जर्नेल, और इतना गंदा जर्नेल, इसका तो खौफनाक कोर्ट मार्शल होना चाहिए। तो आप अंदाज़ा लगाया कि जनरल फैज़ हमीद के बारे में वो कैसी मालूमात होंगी कि जिसको सरकारी TV का भी एंकर जो है वो रिवील करने पर तैयार नहीं है। इसके अलावा अडयाला के सबक जेलर मोहम्मद अकरम, जिनको सरकारी इदारों ने तहवील में ले लिया था, जिसके बारे में खबर थी कि वो फैज़ हमीद नेटवर्क का हिस्सा है और उनके ज़रिए इमरान खान और फैज़ हमीद का रबता होता था, उनके बारे में पंजाब के होम डिपार्टमेंट ने शो काज नोटिस जारी किया है, और उनको एक पुराने मुकदमे में 29 फरवरी को अडयाला जेल में कैदियों की आपस में लड़ाई हुई थी, और एक कैदी ने ईंट मारकर दूसरे कैदियों को मार दिया था और एक कैदी को ज़ख्मी कर दिया था, ये आपको याद होगा। ये डिप्टी सुप्रिटेंडेंट मोहम्मद अकरम के ऊपर ये इल्ज़ाम है कि उन्होंने 5 ज़हनी बीमार कैदियों को एक जगह रखकर जेल कवानीन की खिलाफवर्जी की। ज़हनी तौर पर बीमार कैदियों को अलग अलग जेल में रखा जाता है। नोटिस में ये लिखा गया कि इसको नौकरी से निकाल दिया जाए और उसे भारी जुर्माना किया जाए। अब ये मोहम्मद अकरम जो है, ये इतलात के मुताबिक तो सरकारी इदारों की तहवील में है,
इनके असिस्टेंट सुप्रिटेंडेंट बिलाल भी तहवील में थे, उनके हवाले से इंकशाफात भी सामने आ चुके हैं, कई जेल मुलाजमीन भी तहवील में हैं। लेकिन अब उनकी इंक्वायरी वो तो चल रही है जनरल फयाज हमीद के हवाले से, लेकिन उनके जो नौकरी के हवाले से मिसकंडक्ट का इल्ज़ाम सामने आया, उसके बाद लगता है कि उनको इस केस में नौकरी से तो फारग कर दिया जाएगा और बाकी की जो उनकी इन्वॉल्वमेंट है उसके बाद उसके हवाले से उन पर केस चलेगा। तो अब तक के लिए इतना ही, आपसे मुलाकात होती है अगले व्लॉग में। अपना गिरदोनवा के लोग बहुत ख्याल रखिएगा।